क्या कर रही है मैं आज? भिंडी बो रही हूँ। अच्छा, भिंडी लग रही है तो भिंडी बो दूँ फिर जल्दी तैयार तो भी जाएंगी, मार्च में ही है। चलो तुम्हें पता हो 500 को पत्ता जाया मेरा। ठीक है। तो 500 को पत्ता पूरा जाया एक बार की सब्जी में, और 2 ही दिन चले फिर। तो मेहनत तो कर लूँगी, कम से कम पैसा तो बचाऊंगी थोड़ा बहुत।